clarification, sir. Sir, in my speech, I had requested for this Ramzan arrangement, Ramzan ke liye khususi meeting bulane ke liye maine mutalba kiya tha. Us par chief minister saab ne kuch nahi kaha. दो दिन पहले शब-ए-मेराज थी, उस वक्त हमने नुमाइंदगी की थी और चीफ़ मिनिस्टर साहब की ऑफिस से डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस को ये बोला गया था कि मुसलमानों की जागने की रात है, तो थोड़ी देर तक दुकानों को, होटलों को खुली रखने की इजाज़त दी जाए. लेकिन उसके बावजूद भी कई दुकान वालों पर केसेस बुक किए गए और मुकदमात आए और चीफ़ मिनिस्टर्स ऑफिस से जो अहकाम गए थे उस पर अमल आवारी नहीं हुई. तो उस ताल्लुक़ से मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक महीने में रमज़ान का आगाज़ होगा, तो अभी से अगर रमज़ान के इंतज़ाम की मीटिंग बुलाई जाती है और अहकाम दिए जाएं कि रमज़ान के महीने में कारोबार करने वालों को जल्दी कारोबार बंद करने पर मजबूर ना किया जाए, क्योंकि वो तरावी को जाते हैं, नमाज़ पढ़कर आते हैं, इसलिए अगर रमज़ान के इंतज़ाम की मीटिंग अगर बुलाई जाती है तो इससे काफ़ी सहूलत होगी. एंड द सेकेंड इशू विच आई हैज़ रेज्ड वॉज अबाउट द फ्रूट मार्केट सर. नाउ द सीज़न फॉर मैंगोज़ विल बी कमिंग सर. आई नो द मैटर इज़ सब ज्यूडिस बट दिस कैन बी सॉर्टेड आउट इफ़ द गवर्नमेंट कम्स फॉरवर्ड एंड गिव द पट्टी पास बुक टू द फ्रूट मार्केट विच हैज़ बीन एस्टैब्लिश एट हज़र पहाड़ी शरीफ के पास में. एंड ऑल्सो आई हैड स्पोकन अबाउट द IT पार्क, सो दैट ऑल्सो हैज़ बीन स्पोकन अबाउट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब सर. एंड आई हैव ऑल्सो स्पोकन अबाउट द 2-bedroom हाउसिंग विच वॉज अलॉटेड टू द बेनिफिशरीज इन स्पाइट ऑफ बीन गेटिंग द अलॉटमेंट लेटर एंड द नेम्स बींग इन द लिस्ट दे हैव नॉट येट बीन हैंडेड ओवर विद द कीज. एंड आई हैव ऑल्सो मैंशन अबाउट द ओल्ड area where GHMC quarters and PWD quarters were there, we had constructed those flats are also not handed over, sir. So I need a clarification on that. I have also spoken about food adulteration. Honorable Chief Minister Sahab, haven't spoken anything about that. An important issue I had raised about the traffic problem of Hyderabad city. So I had requested for a meeting of city legislatures to be called so that we could give our suggestions regarding this. And about the Waqf land, sir. So the CBCID inquiry was ordered and I had requested to please speed up the CBCID inquiry and place the report of CBCID. So for about that also nothing has been told, sir. Sir, I have also spoken about this religious tourism, sir, pilgrimage. There is a need for provision for including the famous gurudwaras of the city, also the famous churches like the Medak church and also the Parsi temples, and also the Shia community tabarrukas at Bibi Ka Alawa, Khilwat Mubarak, Ashur Khana, Alawa Sartok, and also the famous dargahs can be included. So honorable chief minister hasn't spoken about that, sir. Sir, also I have requested for speedy completion of Charminar pedestrianization. This pedestrianization project was started in 1991 and still it is pending, sir. I have also spoken about the summer contingency plan, sir, because summers are coming and then Ramzan is there. There are many unserved area in the city, sir, where there is a scarcity of water. Pani nahi aata hai, so every time in summer and Ramzan time, the waterworks department gives some special tankers for supplying of waters to the identified localities and also few mosques. So I request that a meeting of this would be called, sir. I have also spoken about Yuva Vikasam guarantee, sir, Vidya Bharosa cards with financial assistance of 5 lakhs. Honorable Chief Minister Saab haven't spoken anything about that, sir. I have also spoken about this Prajapalana applications were received for ration cards. Sir, I would like to know how many applications were received to new ration cards now, apart from the applications pending before the present government, sir. Sir, lastly, sir, I have also spoken about this. I would like to know from honorable chief minister, sir, I haven't spoken but I am speaking right now, sir, about this Kaleshwaram project, sir.
Sir, the Telangana High Court has expressed its inability to spare a sitting judge for judicial inquiry. So now I would like to know ki which inquiry the government is going to order. Are they going to go for a CBI inquiry? Because we need to find out, sir. So many allegations we are reading, this happened, that happened. So I think it is the need that an inquiry should be ordered, if not CBI, at least CBCID or a retired judge. But there has to be an inquiry so that the truth comes out. So I need the clarifications about this, sir. Aur aakhir mein maine ek ahem sawal kiya tha saab ki mehngai badh rahi hai, rice ki qeemat badh rahi hai, oil ki qeemat badh rahi hai, dal ki badh rahi hai, aur gareeb aur middle class pareshan hai. To us taluq se bhi maine kiya tha, lekin chief minister saab khamosh hai. Main ummeed karta hu ki chief minister saab is taluq se jo masail maine uthaye hain is taluq se jawab denge. और रमज़ान में रमज़ान से पहले फिर हमारे को शबे बारात भी आएगी साहब, तो उसके लिए भी मैं चाहूँगा कि खुसूसी इंतज़ाम करें, क्योंकि लोग कब्रिस्तान को जाते हैं और जो लोग मर गए हैं उनकी खबर पे फूल चढ़ाते हैं. तो मैं फिर से आपसे आपके ज़रिए हुकूमत से रिक्वेस्ट करूँगा कि रमज़ान के इंतज़ाम के ताल्लुक से एक मीटिंग का ऐलान करें और जो मसाइल मैंने उठाए हैं इसका जवाब दें. और आखिर में उर्दू के ताल्लुक से भी मैंने कहा था कि उर्दू को दूसरी सरकारी ज़बान का मौक़िफ़ दिया गया है. सरकारी दफातर में और वज़रा के दफातर में हर जगह पर उर्दू के चलन को ज़्यादा से ज़्यादा आम करने के लिए ज़रूरी इक़दाम जो करने का मैंने वादा किया. ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन में एक उर्दूदां के तकरूर का मुतालबा किया. उस ताल्लुक़ से भी मैं चाहूँगा कि चीफ मिनिस्टर साहब जवाब दें. मुख्यमंत्री वास्तव में चाल विषया वो अक्बरुद्दीन ओवैसी गारु प्रस्तावించిండు. ఒక ప్రత్యేకమైన సమావేశాన్ని ఏర్పాటు చేసి వీటన్నిటి మీద వివరణ ఇద్దాం అనుకున్నాం. అయితే వారు ప్రస్తావించారు కాబట్టి కొన్ని విషయాలు తమ ద్వారా అక్బరుద్దీన్ ఓవైసీ గారికి ఎంఐఎం పార్టీకి కొన్ని విషయాలలో పూర్తి వివరణ ఇవ్వదలుచుకున్నాం. జెఎన్ఎన్యూఆర్ఎం ఈడబ్ల్యూఎస్ బాంబే ఏవైతే ఉన్నాయో ఈ హౌసింగ్ స్కీమ్ కింద ఈ ఇండ్లన్నీ కూడా కూలిపోయే స్థితిలావస్థలో ఉన్నాయి. ఆల్రెడీ జిహెచ్ఎంసీ దగ్గర డబ్బులు లేకపోవడం వల్ల హెచ్ఎండిఏ నుంచి 100 కోట్లు ఆల్రెడీ ఏర్పాటు చేయడం జరిగింది. జిహెచ్ఎంసీ కూడా 206 కోట్ల అంచనా వ్యయంతో పునరుద్ధరణ కోసం వివరణాత్మక అంచనాలు రూపొందించిన త్వరలో పనులు ప్రారంభించుతాం. పాయింట్ నెంబర్ 1, ఓల్డ్ సిటీ కృష్ణా జలాల విషయంలో కూడా వారు ప్రస్తావించారు. రిపేర్స్ చేసినప్పుడు మధ్యలో కొంత అంతరాయం కలిగింది. పూర్తి స్థాయిలో కృష్ణా నది జలాలను ఓల్డ్ సిటీలో ఇవ్వడానికి కూడా మేము ముందుకు వచ్చినాము. అదేవిధంగా చంద్రయాన్ గుట్ట ఏరియాకి సంబంధించిన సివరేజ్ నెట్వర్క్ విస్తరణ మరియు అభివృద్ధి సేవలు మరియు బలోపేతం చేయడానికి ప్రభుత్వం 301 కోట్ల రూపాయలతో అభివృద్ధి పనులకు శ్రీకారం చుట్టింది. దీనికోసం జీవో నెంబర్ 544 తేదీ 5/8/2023 జారీ చేసింది. ప్రస్తుతం ఈ ప్రాజెక్టు టెండర్ ప్రక్రియ కొనసాగుతుంది. ఈ ప్రక్రియను త్వరలోనే పూర్తి చేసి 2 సంవత్సరాలలో పనిని పూర్తి చేస్తాం. వేసవిలో నీటి ఎద్దడి గురించి కూడా వారు ప్రస్తావించారు. దానికి అవసరమైన నీటి సరఫరా డిమాండ్లను తీర్చడానికి కావాల్సిన నీటిని తరలించడానికి అత్యవసరంగా పంపింగ్ ఏర్పాట్లు చేశాం. అవసరమైన అన్ని రకాల చర్యలు ఏర్పాటు చేస్తాం. రంజాన్ అభి రహే రంజాన్ రంజాన్ కే లియే సబ్ కుచ్ ఇంతజామ్ కర్నే కే లియే జిహెచ్ఎంసీ అండ్ స్టేట్ గవర్నమెంట్ బడ్జెట్ బి శాంక్షన్ కే 5 కరోడ్ రూపే जल्दी से जल्दी वो टेंडर बुलवा के वो काम करवाने के लिए सरकार पूरा तैयारी कर ले रहे. और रमज़ान के समय पर जो भी पीने का पानी है सब सारे जो भी है HMFWSSB वो काम में लगा हुआ है. रमज़ान के बारे में इलेक्शन कोड आया तो आप सचमुच बोले हमें भी पता है, हम कोई रिव्यू नहीं कर सकते. जैसे ही असेंबली ख़त्म होते सब MLAs को बुला के एक सेपरेट मीटिंग बुलवा के आप लोग जो भी मुद्दा उठाएंगे वो पूरा रिजॉल्व करने के लिए हमारे ऑफिसरों को मैं आदेश दे दूंगा. और आज जगने की रात है, जागने की रात है. ऑलरेडी पुलिस कमिश्नर एंड कंसर्न डिपार्टमेंट को हम आदेश दे चुके हैं रात को देर रात तक पूरा दुकान खुला रखने के लिए, किसी को कोई किसी को तकलीफ़ नहीं देने के लिए. 2 दिन पहले हमारे पेशे में हम रिव्यू किए, आज रात को किसी को तकलीफ़ नहीं देने वाले. और एक बार आप भरोसा के लिए मैं आईन से हमारे ऑफिसरों को मैं आदेश देता हूं, खासकर सिटी पुलिस कमिश्नर एंड जीएचएमसी कमिश्नर एंड
प्रिंसिपल सेक्रेटरी एमएयूडी को आज रात में किसी को तकलीफ नहीं होना है, हर चीज़ इंतजाम करना है। और इंका ओल्ड सिटी की संबंधी पनल पुरगति जरूतनाई एसआरडीपी स्ट्रैटेजिक रोड डेवलपमेंट फंड्स यानी पदे पदे मेट्रो संबंधी गतमलो 75 किलोमीटर्लकु कांग्रेस अधिकारंलो उन्नप्पुडु मेट्रो पनुलकु टेंडर्लु पिलिचि ఎల్ఎన్టీకి ఇస్తే 69.5 కిలోమీటర్లే పని చేసిండు 5.5 కిలోమీటర్లు గౌలిగూడ బస్ స్టాండ్ నుంచి ఫలక్నామా వరకు వేయాల్సిన మెట్రో రైల్ని ఎల్ఎన్టీ సంస్థ నిర్మించలేదు దానికి సంబంధించిన ఓ జో పిచ్లే సర్కార్నే మెట్రోకే లియే 75 కిలోమీటర్ టెండర్ బుల్వాయా ఎల్ఎన్టీ సంస్థకు దేదియే मगर वो लोग 69.5 किलोमीटर्स मेट्रो का पूरे किए और 5.5 किलोमीटर गौलीगुड़ा बस स्टैंड से लेकर फलकनामा तक जो मेट्रो ओल्ड सिटी में बनाने का था वो नहीं बनाया। इसीलिए हमारा सरकार आते ही इसके बारे में मेट्रो के बारे में हम पूरी तरीक़ा से हैदराबाद शहर के बारे में हम रिव्यू किया। इसीलिए आज हम लोग यकीन से जिम्मेदारी से मैं कहना चाहता हूँ ग्रेटर हैदराबाद में मेट्रो का बहुत ज़रूरत है। गरीब लोग जो इसमें मेट्रो गरीब लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। इसीलिए गौलीगुड़ा से लेकर फलकनामा, फलकनामे से लेकर चंद्रायन गुट्टे तक मेट्रो रेल डालने के लिए हम लोग आदेश दे चुके। और दूसरी बात रहा नागोल से लेकर एलबी नगर, एलबी नगर से लेकर ओवैसी हॉस्पिटल, ओवैसी हॉस्पिटल से लेकर चंद्रायन गुट्टा, चंद्रायन गुट्टा से लेकर P7 रोड से लेकर सीधा सीधा इंटरनेशनल हवाई जहाज अड्डा पे हम मेट्रो रेल ले जा रहे हैं। और एलबी नगर से हैत नगर तक हम मेट्रो रेल लेके जा रहे हैं। और कुकटपल्ली से आगे चंदा नगर से लेकर BHEL और रामचंद्रापुरम तक भी हम मेट्रो आगे वहाँ पर भी हम आगे ले जाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। और हम हाईटेक सिटी से लेकर गच्चिबौली वहाँ पर विप्रो जंक्शन से जो अमेरिका काउंसलेट सेंटर है वहाँ तक भी हम आगे ले जाने के लिए तेलंगाना सरकार ने पूरा अप्रूवल किए। ये पूरा रिप्रेजेंटेशंस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को हम लोग अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर को हम दे चुके हैं। केंद्र सरकार से हम लोग नेगोशिएट कर रहे हैं क्योंकि ये बजट केंद्र सरकार ने देना है। इसीलिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं केंद्र सरकार से कुछ पैसे लेके ये मेट्रो रेल आगे ले जाने के लिए हैदराबाद शहर का जो पिछले मेट्रो भी हम ही ने बनाया, ये भी मेट्रो आगे हम ही लोग बनाने का है। वहीं नहीं एयरपोर्ट से कंदकूर में जो इससे पहले सरकार जो फार्मासिटी बोले हम आगे अच्छा डेवलपमेंट वहां लाने के लिए एयरपोर्ट से लेकर कंदकूर जो फार्मासिटी के नाम पे जो जगह लैंड एक्वायर किए वहाँ तक भी हम मेट्रो ले जाने के लिए हमारा कोशिश है। हर तरीका से हैदराबाद शहर में आपको जानकारी है क्योंकि आप 7 बार MLA जीत चुके हैं। यहाँ के जनता, यहाँ के लोग आने वाले जाने वाले ये हैदराबाद मेट्रो सिटी को जितना जानते हैं, ये हेरिटेज प्रिसिंक्ट कुली कुतुब शाह से लेकर चार मीनार तक कितना अच्छे सुंदर सुंदर बड़े बड़े महल से ये सब सारे देखने के लिए दुनिया कोने कोने से यहाँ पर लोग आ रहे। इसीलिए हम लोग जो मूसी रिवर डेवलपमेंट, मूसी रिवर फ्रंट के नाम पे हम लोग आगे डेवलपमेंट करने के लिए एक बड़ा प्रोजेक्ट हम लोग उठाए। उसी सिलसिले में हम लोग सरकार के तरफ से लंदन आए थे, आप भी हमारे साथ में शामिल हुए जो एक्सपर्ट से हमारा मीटिंग हुआ था। इसीलिए गंडीपेट से लेकर उस्मान सागर, हिमायत सागर से लेकर नागोल से आगे 55.5 किलोमीटर्स मूसी एरिया, मूसी रिवर डेवलपमेंट, रिवर फ्रंट डेवलप करने के लिए हमारे सरकार पूरे कोशिश कर रहे हैं। आप लोगों का मदद ज़रूरी है, आपके मदद हम लेंगे। हैदराबाद शहर को हम इतना सुंदर शहर बनाएंगे, यहाँ दुनिया से आप बेंगलुरु से, दिल्ली से, मुंबई से और किसी शहर से हम लोग कॉम्पिटिट नहीं करना चाह रहे। पूरी दुनिया में हमारे हैदराबाद शहर को इतना सुंदर शहर बनाना चाह रहा है। हमारे वक्त में जो आउटर रिंग रोड हम ही ने बनाए, इंटरनेशनल एयरपोर्ट हम ही ने बनाए, मेट्रो रेल हम ही ने बनाए, कृष्णा से पीने का पानी हैदराबाद शहर का आप और पी जनार्दन रेड्डी इसी असेंबली में
चिल्ला के हैदराबाद शहर का, हैदराबाद लोगों के लिए जो पीने का पानी तकलीफ, आप आवाज़ उठाए तो कांग्रेस पार्टी ने कृष्णा से पानी लाए और गोदावरी से भी हैदराबाद शहर पीने का पानी हम ही लोग लाए। आगे भी हमारे जिम्मेदारी है। मैं यकीन से मेरे सरकार के तरफ से मैं भरोसा दिलाना चाहता हूँ पूरे तेलंगाना जनता को, 4 करोड़ लोगों को, हैदराबाद शहर को अगले लेवल पे हम लोग लेके जाने वाले हैं। इसीलिए जो हैदराबाद में अप टू आउटर रिंग रोड के इनसाइड जो शहर है, अर्बन तेलंगाना, आउटर रिंग रोड से लेकर जो नया रीजनल रिंग रोड बनाने के लिए जो तैयारी हो रहे, वो सेमी अर्बन तेलंगाना और रीजनल रिंग रोड से लेकर तेलंगाना बॉर्डर तक रूरल तेलंगाना 2050 मास्टर प्लान हम लोग बनाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। अकबर साहब, हम लोग आगे तेलंगाना के लिए बड़ा नक्शा लेकर आने वाले हैं। ये हैदराबाद, ये तेलंगाना को दुनिया से में सबसे बड़ा सुंदर प्रदेश बनाने के लिए हमारा कोशिश जारी रहेंगे। आपका मदद हमेशा, जितने हम जो भी अच्छा किए आप तारीफ किए, उसके लिए मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आगे भी आपके पार्टी से चुनाव हो गए, राजनीति चुनाव के समय पर आप कुछ भी बोलो, राजनीति हम सरकार बनाने के बाद सरकार चलाने के लिए, इस प्रदेश को आगे तरक्की करवाने के लिए हम लोग कोशिश जारी रहेंगे। आपके साथ जरूर लेता हूँ, आप जो बात मुद्दे उठाए सब सारे मेरे कन रिकॉर्ड, और कुछ भी जो भी अगर बचा हुआ है मैं अलग मीटिंग बुलाऊंगा, आपसे अलग मीटिंग ले लूंगा, भारतीय जनता पार्टी का एमएलए भी मैं अलग बुलाऊंगा, और टीआरएस का भी केसीआर साहब को यहीं के इधर से मैं उनके लिए मैं इनवाइट कर रहा हूं। चंद्रशेखर राव जी भी एज ए लर्नड सीनियर एक्सपीरियंस्ड मेंबर ऑफ दिस हाउस, जो भी उन्होंने भी आके आगे तेलंगाना के लिए जो उनका सुझाव है हम लोग ले लेंगे, उनके लिए भी हम लोग वेलकम कर रहे हैं। और अकबर साहब, हम लोग ये तय किए विथ स्पीकर परमिशन, और बहुत सारे छोटे छोटे जिले में बड़े बड़े कलेक्टर ऑफिस बनाए, हमारे वेंकट रेड्डी सब चिट्ठी भेज रहे हैं। इतना बड़ा शहर, कम से कम करोड़ के ज़्यादा लोग है, कलेक्टर ऑफिस नहीं है हैदराबाद शहर के लिए, हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट के लिए। हैदराबाद कलेक्टर ऑफिस के जितने भी डिपार्टमेंट्स में एक एक कोने पे एक एक है, किसी को बुलाना है तो दूसरे दिन आएंगे वो। आज शुरू हो गए तो ट्रैफिक जाम में वो चलते चलते आए तक पूरा दिन खत्म हो जा रहा है। इसीलिए हमारा वेंकट रेड्डी साहब ये बोल रहे हैं, हैदराबाद कलेक्टर ऑफिस अच्छा मल्टीपर्पस न्यू कलेक्टर ऑफिस बनाने के लिए वो रिक्वेस्ट किया, उनके ऑफिसर रिक्वेस्ट किए, हम अकबर साहब हम हैदराबाद शहर के लिए अच्छा शानदार कलेक्टर ऑफिस बनाने के लिए भी इस मौके पे आप लोगों को मैं भरोसा दे रहा हूँ। इसीलिए हम कोई छुपा के कुछ काम करने के लिए हम नहीं सोच रहे, हम सबके सामने यहीं पर चर्चा करेंगे जो तेलंगाना के लिए अच्छा है, जो हम सोच सकते, हमारे सोच से भी अगर आगे आपका सोच कुछ रहा तो हम बेशक से आपका मदद लेंगे, इसमें तो कुछ आगे पीछे होने का कुछ नहीं है। इसीलिए मैं अकबर साहब को मैं एक ही यकीन दिलाना चाहता हूँ, हमारे तरफ से हर चीज़ हम आपके मदद लेके ये तेलंगाना तरक्की के लिए हम लोग करने वाले हैं। अध्यक्ष चाला